आज का टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करूंगा खांसी के बारे में। जब भी आपको डॉक्टर साहिबान कहीं प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन आप लेते हो या ओवर द काउंटर भी अगर आप कफ सिरप ले लेते हो तो आपको वो सिरप्स पीने के बाद कहीं ट्रेमर्स हो जाते हैं, हाथों को कांपना स्टार्ट हो जाता है, या हार्ट बीटिंग यानी पल्पिटेशंस या टेकिकार्डिया हो जाता है, हार्ट फास्ट हो जाता है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जो कफिंग है एक इम्पॉर्टेंट रिफ्लेक्स होता है, यानी कि खांसी करने से आपके जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं या एयरवेज हैं वो क्लियर हो सकते हैं। खांसी एक हेल्दी तरीका है जो बॉडी को प्रोटेक्ट करता है जर्म्स से या डस्ट वगैरह से, एवं म्यूकस वगैरह से भी। कफिंग का एक्शन कैसे हो जाता है? पहले इसमें वोकल कॉर्ड्स ओपन होते हैं, हवा अंदर जाती है लंग्स में, एपिग्लॉटिस क्लोज होता है, वेंट पाइप भी क्लोज ऑफ हो जाती है, एब्डोमिनल और रिब मसल्स होती हैं वो कंट्रैक्ट करती हैं, एक किस्म का प्रेशर बिल्ड हो जाता है और प्रेशर एपिग्लॉटिस के पीछे ज़्यादा इंक्रीज होता है तो हवा इस तरीके से एक्सपेल हो जाती है। जो हवा एक्सपेल होती है एक फोर्सफुल तरीके से एक्सपेल होती है, यानी कि उस टाइम एक आवाज़ पैदा हो सकती है, एक रश ऑफ साउंड होती है। क्या कफिंग नॉर्मल भी है? एब्सोल्युटली। ओकेजनल जो कफ जो करते रहते हैं, अक्सर हम अपने आप को गला साफ करना या एयरवेज को साफ करने के लिए जो कफ आती है करते हैं, वो ऑलमोस्ट नॉर्मल चीज़ भी है। मगर जो खांसी जो है अगर चाइल्डहुड में होगी या परसिस्टेंट कफ होगी, एक तो एक्यूट कफ होती है, एक क्रॉनिक कफ होती है, एक परसिस्टेंट कफ होती है। परटूसिस एक किस्म की खांसी होती है जिसको बोला जाता है 100 डेज कफ, एक लगातार वूफिंग कफ इसको बोलते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा जो खांसी करने से, लगातार खांसी करने से क्या क्या असरात हो सकते हैं जिस्म पर। आप लगातार जब खांसी करोगे, इरिटेंट अगर बॉडी में कुछ चला गया है तो वो एक्सपेल नहीं हो रहा है, तो लगातार खांसी करने से आपको एग्जॉस्शन हो जाएगी, एक शख्स थक जाता है। कफिंग फिट्स उनको बोला जाता है, अनकंट्रोल्ड अगर खांसी होगी। बिल्कुल, अगर खांसी लगातार होगी तो आपका स्लीप डिसरप्शन हो सकती है। खांसी करते करते हेडेक है, वोमिटिंग है, सिनकोप, चक्कर आ सकते हैं, ज़्यादा स्वेटिंग होना। उसके बाद रिब फ्रैक्चर्स, पसलियों का टूट जाना, अगर इतने इंट्रैक्टेबल कफिंग होगी, जोर से कफिंग होगी, खासकर अंडरलाइंग ओल्ड एज या डिबिलिटेटिंग इलनेसेस जब होंगी तो रिब फ्रैक्चर्स भी कफिंग से हो सकते हैं। इस तरीके से यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस, खासकर फीमेल्स में जिनका पेल्विक फ्लोर मसल्स जो होते हैं कमज़ोर होते हैं, उनमें यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस यानी कि पेशाब का अखराज हो जाना कफ करने से भी हो सकता है। लगातार खांसी करने से या सडन बाउट ऑफ कफिंग जब होती है, आपको हेमोप्टिसिस हो सकता है, खांसी के साथ खून आ सकता है। एग्जैक्टली ऐसी सूरतों में कफ सप्रेसेंट्स दिए जाते हैं ताकि खांसी ना आए। कुछ ब्लीडिंग इंटरनली अगर हो रही है उसको सप्रेस किया जाए ताकि लगातार खांसी आने से खून ना आए। न्यूमोथोरैक्स एक और कॉम्प्लिकेशन होती है, कफिंग करने से लंग्स कोलैप्स हो सकते हैं। आल्दो ये कुछ चीज़ें रेयर भी हैं, लेकिन जिनमें अंडरलाइंग डिजीज हो या ऑलरेडी रिकरेंट न्यूमोथोरैक्स होता हो, सीओपीडी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज जो है, उनमें न्यूमोथोरैक्स वगैरह बनने के चांसेस ज़्यादा होंगे। सिमिलरली लगातार खांसी करने से आपको चेस्ट पेन हो सकता है, लगातार खांसी करने से आपके गले में खराश आ सकती है, गले में इरिटेशन हो सकती है, सोरनेस और डिस्कम्फोर्ट हो सकता है। यस, खांसी करने से आपको हेडेक क्यों होता है? क्योंकि इंट्राक्रैनियल प्रेशर राइज होने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि स्ट्रेन जब पड़ता है मसल्स के ऊपर, चेस्ट मसल्स के ऊपर, तो एग्जैक्टली इसीलिए अक्सर डॉक्टर्स आपके लिए, आपके बेहतरी के लिए, अगर आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, एक्यूट कफ है या क्रॉनिक कफ है, कफ सप्रेसेंट्स देते हैं, लेकिन उसका बरक्स हो जाता है। बरक्स का मतलब है आपको जब कफ सिरप पीते हैं आपको हार्ट बीटिंग फास्ट हो जाती है, आपके ट्रेमर्स स्टार्ट हो जाते हैं। एग्जैक्टली कुछ कफ सिरप्स ऐसी होती हैं जिनसे आपका हार्ट रेट
फास्ट होगा, ब्लड प्रेशर भी राइज हो सकता है। ऑलरेडी अगर प्री एग्जिस्टिंग हार्ट डिजीजेस हैं, तो क्योंकि ये एग्जैक्टली नर्व सिस्टम पे ये कफ सिरप और ख़ासकर ब्लड प्रेशर या ब्लड वेसल्स उनके ऊपर भी इफेक्ट करते हैं। कफ सिरप्स या डीकंजेस्टेंट्स जो होते हैं ये हार्ट रेट को इंक्रीज करते हैं। कुछ मेडिकेशन जो होती हैं कफ सिरप्स में, सीडोएफेड्रिन उसको बोला जाता है, ये क्या करती हैं, ये कंजस्शन को वगैरह को रिलीज करती हैं, लेकिन अदरवाइज ब्लड प्रेशर को और हार्ट रेट को फास्ट करती हैं। एफिड्रिन जो है एक डीकंजेस्टेंट का काम करता है, एग्जैक्टली इससे भी ब्लड प्रेशर राइज होता है। फिनाइलफ्रीन और फिनाइल प्रोपलामीन जो है ये भी डीकंजेस्टेंट्स का काम करते हैं, इनसे भी ब्लड प्रेशर राइज हो सकता है, इनसे भी आपका हार्ट रेट इंक्रीज हो सकता है। सिमिलरली कुछ कफ सिरप्स में साल्बुटामॉल होता है या लीवोसाल्बुटामॉल वगैरह कुछ ऐसे साल्ट्स होते हैं, वो टेकिकार्डिया करते हैं, हार्ट रेट को फास्ट करते हैं, पल्पिटेशन वगैरह कर सकते हैं। एग्जैक्टली कफ सिरप्स में कैफीन होता है और कैफीन का काम है रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट, और ख़ासकर ये टेकिकार्डिया यानी हार्ट रेट को इंक्रीजिंग अमाउंट्स में कर सकते हैं, ज़्यादा इंक्रीज भी कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपके डॉक्टर साहिबान ने आपको कफ सिरप्स रिकमेंड की है, प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन आपको मिल गई, लेकिन कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं, कुछ लोगों को मेगा डोजेस लेने से भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे, कोई टेकिकार्डिया नहीं होगा, कोई हार्ट रेट फास्ट नहीं होगा, लेकिन कुछ लोगों को छोटी डोज लेने से भी आपका टेकिकार्डिया, हार्ट रेट फास्ट हो सकती है, पल्पिटेशंस हो सकती है और डर जैसा लग सकते हैं एक शख्स को। तो उस सूरत में क्या करना चाहिए? एग्जैक्टली जो ज़्यादा सेंसिटिव लोग हैं उनको बिल्कुल वो कफ सिरप्स, उस टाइप की कफ सिरप्स नहीं लेनी चाहिए। अपने डॉक्टर साहिबान से आप पूछ सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। आज इंटरनेट का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, आप गूगल भी कर सकते हैं, आप मालूम कर सकते हैं कि इस मेडिसिन से अगर ट्रेमर्स हो रहे हैं तो अल्टरनेटिव क्या हो सकती है, या लो डोज लेना है। खासकर मैं आपको आगे बताने की कोशिश कर रहा हूँ इन ट्रेमर्स को या पेल्पिटेशंस को ओवरकम करने के लिए, और कफ सिरप्स भी पीने पड़े तो वो मैं आपको आगे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको डोज एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी। एक्सेसिव डोजेज में आपको ट्रेमर्स, हार्ट बीटिंग हो सकती है, लेकिन अगर डोज कम की जाए तो ये सिम्टम्स मिनिमाइज हो सकते हैं। ये अंडरस्टैंडिंग की बात है। लोग पैनिक हो जाते हैं, डर जाते हैं। एग्जैक्टली कुछ लोगों को एंटी एंजाइटी मेडिकेशंस भी प्रिस्क्राइब करनी पड़ जाती हैं ताकि एंजाइटी या ट्रेमर्स वगैरह को ख़त्म किया जाए। कुछ बीटा ब्लॉकर्स हैं, लेकिन बीटा ब्लॉकर्स अदरवाइज ब्रोंकोस्पाज्म करते हैं। एग्जैक्टली आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। उस टाइम आपको गूगल डॉक्टर हेल्प नहीं करेगा, आपको बिल्कुल आपको अपने डॉक्टर साहिबान से कंसल्टेशन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सेंसिटिव लोग होंगे, यानी कि जिनको कफ सिरप से इरिटेशन होती है, टेकिकार्डिया होता है, डर लग जाता है, ट्रेमर्स हो जाते हैं, उनको क्या करना चाहिए? अगर कफ सिरप पी भी ली तो उसके ऊपर ल्यूक वार्म वाटर, चूँकि विंटर्स में तकरीबन कफ एंड कोल्ड ज़्यादा होते हैं, तो ल्यूक वार्म वाटर पीने से आपको सूथनिंग इफेक्ट भी पड़ेगा, कफ भी सप्रेस हो सकती है। तो एग्जैक्टली स्टे हाइड्रेटेड। मोस्टली इसमें क्या करना पड़ता है, कफ सिरप्स को आप डाइल्यूट करके भी पी सकते हैं, या प्रेफरेबली उसके ऊपर पानी पिया जाए ताकि आपका ये डाइल्यूशन हो जाएगी और आपको इनका जो साइड इफ़ेक्ट है वो मिनिमाइज हो जाएगा। कफ सिरप्स पीने के बाद थोड़ा सा अगर आप रेस्ट करेंगे, आप इजी फील करोगे, तो इस मेडिकेशन का इफेक्ट थोड़ा जब कम हो जाएगा तो आप यू विल फील गुड। खासकर जो स्टिमुलेंट्स होते हैं, यानी कि कैफीन है, निकोटीन है, ट्रेमर्स को एग्जैस्परेट्स करेंगे। कुछ लोग अगर कफ सिरप्स भी पी लिए, साथ में चाय पी लिया, कॉफ़ी पी लिया, तो एग्जैक्टली क्या होगा, ट्रेमर्स तो और इंक्रीज होंगे। तो एक साइंस को इस्तेमाल करने की यहाँ ज़रूरत पड़ेगी। कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स को प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। स्ट्रेस रिड्यूसिंग एक्टिविटीज़, मेडिटेशन करना है,
कहीं डीप ब्रीथिंग है, आज का बिल्कुल योगा तक करने से आपका एंजाइटी को मैनेज हो सकता है, आपके ट्रेमर्स कम हो सकते हैं। कभी कभी अल्टरनेटिव मेडिसिन लेने की ज़रूरत है। कुछ कफ सिरप्स प्रेगनेंसी में कंट्राइंडिकेटेड होती हैं, उनको भी माइंड में रखने की ज़रूरत है। कुछ कफ सिरप्स किस कंडीशन में देनी है वो आपके डॉक्टर साहिबान प्रॉपरली आपको चूज़ करके अगर रिकमेंड करके देंगे तो अच्छा रहेगा। एग्जैक्टली कुछ नेचुरल कफ रेमेडीज भी हैं, यानी कि जब कफ सिरप्स नहीं बने थी उस टाइम हनी दिया जाता था, जिंजर टी दी जाती थी। एट एंड में बताऊंगा आपको प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशंस का इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। कहीं भी अगर आपको ट्रेमर्स हों, कफ सिरप पीने के बाद पेल्पिटेशंस हों, तो अपने डॉक्टर साहिबान से आप रिव्यू कर लीजिए, उनसे डिस्कस कर लीजिए अपने फैमिली फिजिशियन से, ताकि आपका कुछ ऐसी जो कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो जाती हैं, पैनिक डिसऑर्डर जब हो जाता है, खासकर एंग्जाइटी, ब्रेथलेसनेस या आपका टैकिकार्डिया, हार्ट बीटिंग फास्ट हो जाना या ट्रेमर्स हो जाना, ये मिनिमाइज हो सकता है। मुझे उम्मीद है मेरी कुछ तजर्बे की जो बातें हैं, एक्सपीरियंस बोलते हैं, ख़रीदा नहीं जा सकता है, एक्सपीरियंस बातें मैं आपसे इस यूट्यूब चैनल पे मैं डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ, तो इनसे आपको फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए। एग्जैक्टली, होप फॉर द बेस्ट, ऑल द बेस्ट, खुदा हाफिज़।